नमस्कार दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम कोरोना महामारी के चलते कुछ ऐसे टिप्स आपको बताएंगे जिससे कि आप अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं और आपके गले में जमा हुआ कफ आप निकाल सकते हैं। अब कोरोना का जो वायरस है वो इससे मरेगा या नहीं मरेगा ये हम नहीं कह सकते। नॉर्मली इससे जो वायरस होते हैं वो भी मर जाते हैं इस तरीके से। तो एक तरीका मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आप एक रेड कलर का बल्ब ले लें, एक नाइट बल्ब जो कि हम रात को रूम में यूज़ करते हैं। आपको वो रेड कलर का बल्ब लेना है जिससे कि रेड लाइट हो। तो उस बल्ब को आप किसी लैंप में लगा लें जिससे कि लाइट फोकस होती हो। अगर फोकस लाइट वाला लैंप आपके पास नहीं है तो आप एक पेपर का या कार्डबोर्ड का कोन बनाकर उसके अंदर भी आप वो बल्ब फिट कर सकते हो ताकि उसकी लाइट जो है फोकस हो। उस लाइट को आपने अपनी चेस्ट पर, इस जगह पर, अपने इस एरिया पर 15 से 20 मिनट के लिए लेना है। वो लैंप आपसे, बल्ब आपसे करीब 1 से 1.5 फुट की दूरी पर होना चाहिए। यहाँ से इतनी दूरी करीब होगी 1 से 1.5 फुट। तो यहाँ से वो लाइट फोकस होकर आपके यहाँ पर पड़नी चाहिए। आप उस बल्ब को छत पर टांग सकते हैं। उस उस कोन में लगाकर आप उसको छत पर टांग लें ताकि, और अपने से करीब 1-1.5 फुट की दूरी पर रखें और ताकि उसकी लाइट जो है आपकी इस एरिया पर पड़े। उसकी लाइट को आप 15-20 मिनट तक अपनी चेस्ट पर लेंगे, अपनी नेक पर लेंगे। तो इससे क्या होगा कि एक तो आपकी इम्यूनिटी है वो स्ट्रांग होगी और यहाँ से जो वायरस है वो वायरस भी किल होंगे इस एरिया से। और अगर कफ जमा हुआ है तो वो कफ भी पिघलने लगेगा। तो आप उसको, अगर आपको प्रॉब्लम ज़्यादा है तो आप दिन में 2 बार 3 बार भी ले सकते हैं 15-20 मिनट के लिए। इससे ज़्यादा आपको लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसे आप इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं और वायरस किल करने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं और कफ के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो इन्हीं तीनों कामों के लिए आप ये लाइट यूज़ करें। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होगा और इससे वायरस भी किल होंगे। और अगर आपके पास ये मेथड नहीं है, आपको रेड बल्ब नहीं मिलता है, तो आप क्या करें, तो आप एक मैग्नेट ले लें। मैग्नेट नॉर्मली हर घरों में टूटे स्पीकर मिल जाते हैं। तो उन स्पीकर से आप इस टाइप का मैग्नेट निकाल लें। ये मैग्नेट थोड़ा बड़ा हो तो ज़्यादा अच्छा है। करीब ये 2 इंच साइज का होना चाहिए। तो इसका आप नॉर्थ पोल पता कर लें। अब हम नॉर्थ पोल कैसे देखेंगे, आप इस मैग्नेट में एक धागा ले लें और इस धागे को मैग्नेट में डालकर जब आप इसको ऐसे हवा में टांगेंगे तो आप देखेंगे कि जो साइड नॉर्थ की तरफ जाएगी वो नॉर्थ पोल होगा। तो देखिए ये वाली साइड जो है ये नॉर्थ की तरफ जा रही है, तो ये नॉर्थ पोल है। आप इस पर कोई भी मार्क कर लें या इस पर नॉर्थ लिख लें और इस साइड को आप अपने गले पर यहाँ पर रखें। इससे क्या होगा कि जो नॉर्थ पोल है वो वायरस को किल करने का काम करता है। इससे एक तो वायरस खत्म होगा
और दूसरा ये कम करने का काम करता है। कोई भी चीज है, अगर वहां पर कफ बढ़ा हुआ है तो ये कफ को कम करेगा, उसको पिघलाएगा। तो नॉर्थ पोल आपके कफ के लिए भी यूज होगा और आपके वायरस को किल करने के लिए भी यूज होगा। तो आप ये भी यूज कर सकते हैं। इसको भी आप 15 मिनट से लेके आधे घंटे तक अपनी नेक पर रख सकते हैं, जहां पर भी आपको फील हो कि आपके वहां पर कफ जमा हुआ है। तो ये 2 मेथड है जो आप घर पर कर सकते हैं आराम से। ये आप अगर आपको नॉर्मल कफ है या कोई भी वायरस है तो उसके लिए भी आप यूज कर सकते हैं। आप इसको कोरोना के लिए भी ऑल्टरनेटिव के तौर पर यूज करके देख सकते हैं। ऑलमोस्ट ऑल्टरनेटिव थेरेपीज में सभी प्रॉब्लम्स का सलूशन है, बट अभी ये नया केस है कोरोना का, तो ये हम नहीं कह सकते कि कितनी देर में इससे ठीक हो सकता है। बट थोड़ा टाइम लगेगा। जब कुछ पेशेंट इसके मिलेंगी, उन पर इसका रिसर्च होगा तो पता चलेगा कि ये कितना कारगर है कोरोना वायरस को किल करने के लिए। बट आपकी कफ में ये डेफिनेटली बेनिफिट देगा और आपका कफ निकलेगा तो आपको लंग्स की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इसको आप यूज कर सकते हैं और घर पर नॉर्मली भी आप इसको यूज करें, ताकि अगर वहां पर कोई प्रॉब्लम हो तो वो दूर हो जाए। धन्यवाद।